अल्लाह की रहमत। सर्दियों की ठंडी रात थी। हवा की सिसकियां सुनाई दे रही थीं और चारों तरफ सन्नाटा पसरा था। तंग गली के एक कोने में फटे पुराने कपड़ों में लिपटा एक नन्हा बच्चा कांपते हुए अपने नंगे पैरों को रगड़ रहा था। उसकी आंखों में इंतजार था। इंतजार उस मां का जो सुबह रोटी का एक टुकड़ा देने का वादा करके गई थी, मगर अब तक नहीं लौटी थी। हुक। रात की खामोशी में उस बच्चे की सिसकियां जैसे आसमान तक पहुंच रही थीं। अचानक एक आवाज आई, बेटा, यहां क्यों बैठे हो? सामने एक बुजुर्ग फकीर खड़ा था। सफेद दाढ़ी, झुकी कमर और चेहरे पर करुणा। बच्चे की आवाज कांप गई। अम्मी ने कहा था रोटी लाएंगी, बहुत भूख लगी है बाबा। फकीर का दिल पिघल गया। उसने अपने झोले से एक सूखी रोटी निकाली और बच्चे की ओर बढ़ा दी। बच्चे की आंखें चमक उठीं। उसने रोटी दोनों हाथों से थामी, मगर एक ही निवाला लिया और बाकी रोटी अपने फटे हुए दुपट्टे में बांध ली। फकीर ने हैरानी से पूछा, बेटा, भूख लगी थी, फिर रोटी क्यों नहीं खाई? बच्चे की आंखों में आंसू भर आए। अम्मी जब आएंगी तो भूख ही होंगी ना, उनके लिए रख रहा हूं। हुक। सोचिए, इतनी छोटी उम्र में इतनी बड़ी सोच। फकीर की आंखें नम हो गईं। उसने कांपते हाथों से बच्चे के सिर पर हाथ फेरा और आसमान की ओर देखा। ऐ रहमतों वाले अल्लाह, देख, इस नन्हे दिल में अपनी मां के लिए कैसी मोहब्बत है। तू भी इसकी मां को अपने कर्म से लौटा दे। फकीर ने अपनी फटी चादर उतारकर बच्चे को ओढ़ा दी और दुआ में रो पड़ा। रात गहरी हो गई और बच्चा उस रोटी को सीने से लगाए सो गया। सुबह जब उसकी आंख खुली तो सामने उसकी मां खड़ी थी, कमजोर, थकी हुई, मगर जिंदा। बच्चे ने रोते हुए मां को रोटी दी। अम्मी, मैंने आपके लिए बचाई थी। मां ने उसे सीने से लगा लिया और दोनों फूट फूट कर रोने लगे। वहीं कोने में बैठा वो बुजुर्ग फकीर हाथ उठाकर कह रहा था, अल्लाह जब देखता है कि बंधे का दिल सच्चा है तो वो रहमत बरसा ही देता है। हुक। अल्लाह की रहमत किसी का दिल नहीं तोड़ती, बस सच्ची मोहब्बत और दुआ की जरूरत होती है। सबक। मां बच्चे का रिश्ता अल्लाह की रहमत की निशानी है और सच्ची दुआएं कभी खाली नहीं जाती। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। आपके हर कमेंट से हमें हौसला मिलता है और हर सब्सक्राइबर हमें नई कहानियां लिखने की प्रेरणा देता है। फिर मिलेंगे एक और दिल छू लेने वाली कहानी के साथ।